الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. آج کی تراویح میں 14واں پارہ پڑھا گیا، جس میں دو مکمل سورتیں ہم نے سنی، سورة الحج اور سورة النحل. جو آیت ابھی میں نے آپ کے روبرو پڑھی ہے، یہ سورة النحل کی آیت ہے، اور یہ آیت حدیث رسول کی عظمت کو بیان کرتی ہے. حدیث اور سنت کی اسلام میں کیا اہمیت ہے، خود قرآن مجید کی روشنی میں حدیث رسول کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، یہ بات اس آیت سے معلوم ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، کہ اے پیغمبر، ہم نے آپ کی جانب ذکر اتارا ہے. ذکر یعنی قرآن مجید. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، تاکہ آپ اس قرآن کو جو ان کی جانب اتارا جا رہا ہے، آپ اس قرآن کو بیان کریں، آپ اس قرآن کی تفسیر کریں، آپ اس قرآن کی توضیح کریں، آپ اس قرآن کی تشریح کریں. تو دیکھو یہ آیت کیا بتاتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ وظیفہ، آپ کی ڈیوٹی، کہ جو قرآن آسمان سے نازل ہو رہا ہے، اس قرآن کو بیان کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. کیسے بیان؟ اپنی زبان سے بھی بیان کرنا، اپنے عمل سے بھی بیان کرنا. اپنی زبان سے بھی اس قرآن کی تفسیر کرنا، اپنے عمل سے بھی اس قرآن کی تفسیر کرنا. یہ خود قرآن کے مطابق پیارے نبی کی ڈیوٹی، پیارے نبی کی ذمہ داری. بھائیو، حدیث رسول کی مدد کے بغیر قرآن مجید کو سمجھا نہیں جا سکتا. اللہ نے قرآن کو یوں اتارا ہے، یوں نازل کیا ہے، کہ قرآن کی آیتیں تفسیر کی محتاج ہیں، قرآن کی آیتیں وضاحت طلب ہیں. اور یہی تفسیر اور وضاحت پیارے نبی نے کی حدیث کے ذریعے. اگر ہم حدیث کا انکار کر دیتے ہیں، تو پھر قرآن ہمارے لیے ناقابل فہم رہ جائے گا. مثال کے طور پر، سب سے بڑی عبادت نماز، پورا قرآن پڑھ لو آپ، سورہ فاتحہ سے ناس تک پورا قرآن پڑھ لو. پورے قرآن میں کہیں آپ کو یہ وضاحت نہیں ملے گی، پوری صراحت، کہ تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام پھرنے تک نماز کیسے پڑھنا چاہیے، نہیں ملے گی. قرآن آپ کو یہ کہتا ہے، اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو نماز قائم کرو، ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. قرآن یہ کہتا ہے، نماز پڑھو نماز قائم کرو. اب کتنے وقت پڑھنا ہے دن میں، یہ قرآن نہیں بتاتا، یہ حدیث بتاتی ہے کہ دن میں 5 ٹائم پڑھنا ہے. ہر نماز کا اول وقت کیا ہے، آخری وقت کیا ہے،
ये कुरान में कहीं आपको नहीं मिलेगा, ये हदीस आपको बताती है। हर नमाज में फर्ज रकातें कितनी हैं, सुन्नत कितनी है, कुरान मजीद नहीं बताता, ये हदीस आपको बताती है। तकबीर तहरीमा के बाद क्या दुआ पढ़नी है, दुआए इस्तिफ्ता सना के, कुरान नहीं बताता, हदीस बताती है। रुकू में क्या पढ़ना है, सिजदे में क्या पढ़ना है, अत्तहियात में क्या पढ़ना है, कुरान मजीद नहीं बताता, यह हदीस बताती है। कुरान ने, कुरान सिर्फ यह कहता है मुझसे और आपसे, अकीमुस्सला, नमाज कायम करो, नमाज कायम करो। आप कुरान से पूछेंगे कैसे कायम करेंगे, तो कुरान कहता है जिस शख्सियत पे कुरान उतरा था उस शख्सियत की जिंदगी को पढ़ो। नमाज कैसे कायम करना अगर देखना हो तो जिस शख्सियत पे कुरान उतरा, जिस नबी पे कुरान उतरा, उस नबी की जिंदगी को देखो, उस नबी की हदीसों को पढ़ो, उस नबी की सुन्नत को पढ़ो, उस नबी की तालीमात को पढ़ो, तुम्हें मालूम होगा कि जो है कैसे कायम करना है नमाज। तो भाइयों बुनियादी बात है, याद रहे कुरान अकीमुस्सला। और ऐसी दूसरी इबादतों के सिलसिले में भी आप देखेंगे, हज है, हज के बहुत सारी तालीमात कुरान मजीद ने बयान की हैं, लेकिन हज की और सारी तालीमात ऐसी हैं, हज का जो पूरा तसव्वुर मुकम्मल होता है वो जब आप हदीसें पढ़ेंगे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे हज किया। इसीलिए चूंकि खुद कुरान के मुताबिक प्यारे नबी की ये ड्यूटी थी, प्यारे नबी की ये जिम्मेदारी थी कुरान की तफसीर करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुरान ने कहा अकीमुस्सला, प्यारे नबी ने नमाज पढ़ के दिखाई और कहा सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज वैसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखा। कुरान ने हज की बुनियादी तालीमात दी, हदीस रसूल ने, प्यारे नबी ने अमलन हज करके बताया और सहाबा से कहा खुदवानी मनासिककुम, खुदवानी मनासिककुम, लोगो मुझसे अपने हज का तरीका सीख लो, मुझसे अपने हज का तरीका सीख लो। तो कुरान और हदीस ये दोनों को अलग नहीं किया जा सकता। इसलिए एक हदीस में खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अला इन्नी ऊतीतुल कुरान व मिसलहू माहु, कहा कि लोगों सुनो मुझे कुरान दिया गया है और कुरान के साथ उसी जैसी एक और चीज दी गई है, यानी हदीस। तो हदीस को मिसलुल कुरान करार दिया गया है कि हदीस कुरान के बराबर है हुज्जत होने में, दलील होने में। जिस तरह कुरान से साबित शुदा बातों पर ईमान लाना, अमल करना जरूरी है, वैसे ही हदीस से साबित शुदा बातों पर ईमान लाना और अमल करना भी जरूरी है। ये सब वजाहतें इसलिए करनी पड़ती हैं, मौजूदा दौर में इनकार हदीस का फितना बहुत सर चढ़कर बोल रहा है, ऐसा कहने वाले के इस्लाम नाम है सिर्फ कुरान का, हदीस की कोई जरूरत नहीं, ना बुखारी की जरूरत है ना मुस्लिम की जरूरत है। हाँ, ऐसा कहने वाले लोग बहुत पाए जाते हैं। असल होता यह है कि मैं कम इल्म हूं या बे इल्म हूं, नेट पे बैठता हूं, किसी मुनकर हदीस का कोई मजमून पढ़ लेता हूं, उसके शुभात को दलील समझ के कबूल कर लेता हूं और हदीस की अजमत अहमियत मेरे दिल से जाती रहती है। ये बहुत बड़ा फितना है और इस फितने के पेशिन गोई भी प्यारे नबी 1400 साल पहले फरमा चुके। आपने कहा अला यूशिकु रजुलुन शबानुन अला अरीकतिही यकूलु अलैकुम बिहादल कुरान फमा वजदतुम फीही मिन हलालिन फाहिल्लूह वमा वजदतुम फीही मिन हरामिन फहर्रिमूह अला वइन्नमा हर्रम रसूलुल्लाह कमा हर्रम अल्लाह। आपने फरमाया लोगो करीब है वो दौर, करीब है वो जमाना जब एक पेट भरा शख्स, पेट भरा मतलब आराम पसंद, ऐश परस्त,
एक पेट भरा शख्स अपने तख्त पर टेक लगाए बैठा होगा और बड़ी शान से कह रहा होगा लोगों से, लोगों ये जो कुरान है कुरान को लाजिम पकड़ो, हदीस उदीस नहीं चाहिए, कुरान को लाजिम पकड़ो। फमा वजद तुम फी मिन हलाल फहिल्लू, हलाल बस वही है जिसे कुरान हलाल कहे और हराम बस वही है जिसे कुरान हराम कहे। इसलिए लोगों कुरान को लाजिम पकड़ो। पेशिन को ही फरमा रहे हैं प्यारे नबी के इस उम्मत के मुस्तकबिल और फ्यूचर में ऐसा कहने वाले लोग पैदा होने वाले हैं। आपने फरमाया अला व इन्नमा हर्रम रसूलुल्लाह कमा हर्रम अल्लाह, कहा कि लोगों होशियार, इस फितने के शिकार ना होना और इस सबक को ना भूलना कि मैं अल्लाह का रसूल होते हुए रसूल की हैसियत से जिस चीज को हदीस में मैं हराम करार दूं वो वैसे ही हराम है जैसे कुरान से साबित शुदा कोई चीज हराम होती है। ये तस्वुर गलत है कि कोई चीज, किसी चीज की हुरमत अगर कुरान से साबित है तो ठीक है वो हराम है, और अगर हदीस से साबित है तो वो कम हराम है, ऐसा नहीं। मिसलू, कुरान से साबित शुदा चीज कोई नाजायज, कुरान किसी चीज को जैसे नाजायज कहा, हदीस ने किसी चीज को नाजायज कहा, दोनों एक दर्जे में नाजायज है। इसे हजरात आजकल इनकार हदीस का फितना बहुत फैल रहा है, इस फितने से खुद को बचाइए। चैलेंज है, चैलेंज है, जो लोग हदीस के सिलसिले में शुकूक और शुभात में मुबतला है, ठीक है आप हदीस से बेनियाज होते हैं, सिर्फ कुरान की रोशनी में दो रकात नमाज पढ़ के दिखाओ, देखेंगे कुरान की रोशनी में आप कोई शख्स दो रकात नमाज पढ़ के नहीं दिखा सकता, ऐसी नमाज कि जिसके एक एक अमल को कुरान से प्रूव करना नहीं दिखा सकते आप। इसलिए कि हमने कहा खुद कुरान कह रहा है कि मेरी जिम्मेदारी इजमाल अहकामात को, तालीमात को कुरान मुजमल तरीके से बयान करता है और उसकी जो तफसील है वो हदीस रसूल, तो हदीस से बेनियाज होकर कुरान को समझा नहीं जा सकता है। इसलिए हदीस रसूल की अजमत, हदीस रसूल की अहमियत को तस्लीम करना ये हर मुसलमान और हर साहिब ईमान के ईमान का तकाजा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे भी आपको भी इनकार हदीस से मुतालिक जो फितना है और इससे मुतालिक जो शुबहात हैं, रब्बुल इज्जत इस फितने से और इस सिलसिले में फैलाए जाने वाले शुबहात से हम सब की, आप सब की हिफाजत फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।